मछली रहेगी पिंजरे में, तोता रहेगा पेड़ पर और बंदर रहेगा पानी में। अरे बाबा, तूने तो मछली, तोता और बंदर को गलत रास्ते में भेज दिया। देखो मैं अभी सब सही कर देती हूँ। बंदर रहेगा पिंजरे में, तोता रहेगा पानी में और मछली रहेगी पेड़ पर। अरे तुम सब पगला गए हो क्या? मछली, तोता और बंदर को गलत रास्ते में भेज रहा है। मैं अभी ये सही कर देता हूँ। दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मछली रहेगी पानी में, तोता रहेगा पिंजरे में और बंदर रहेगा पेड़ पर।